Okay, so last time we learned that the hydrogen can be prepared using three methods, out of which number one was using water, and then using acid, and then alkalis. And in water also, I told you that hydrogen can be prepared by water under three conditions. First, the water is cold, that we had done last time. So with cold water, the metals which are highly reactive, potassium, sodium, and calcium, will be treated and they will produce hydrogen. Now, let us come to the second portion of the activity series of metals. After calcium comes magnesium, aluminium, zinc, and iron. In our syllabus, these four are to be considered after calcium. So magnesium is neither highly reactive nor is very low in reactivity. So magnesium is going to be treated with boiling water. कोल्ड के बाद हम आएंगे बॉइलिंग वाटर के ऊपर एंड यू कैन सी द चेंज इन द प्रोडक्ट. देखो अभी तक कोल्ड वाटर के साथ जो प्रोडक्ट हमें मिल रहा था दैट वाज दिस हाइड्रोक्साइड. अलोंग विद हाइड्रोजन वी वर गेटिंग हाइड्रोक्साइड. बट एज सून एज द वाटर कंडीशन चेंज्ड द वाटर बिकेम बॉइलिंग और इट बिकम्स इट एक्वायर्स द स्टेट ऑफ स्टीम. द binary product also changes from the hydroxide to oxide, but the main product is still the hydrogen. So magnesium plus boiling water gives us hydrogen and magnesium oxide. Not an issue here. Have a look here. Magnesium, aluminium, zinc, iron, they do not react with cold water. Reason, because they are not so highly reactive. Is wajah se the water needs to be boiling or in the state of steam in order to make these four metals, which are not that highly reactive, react to produce hydrogen. Okay. Then aluminium and zinc, both of them we will consider together. Both of them will be treated with steam in order to produce hydrogen and oxide of their respective metals. For example, oxide of aluminium and oxide of zinc. इसमें ज्यादा कोई परेशानी नहीं है. अब आते हैं बच्चे नेक्स्ट पार्ट के ऊपर, विच इज आयरन. नाउ आयरन इज अ बिट डिफरेंट फ्रॉम वॉट वी हैव बीन डूइंग टिल हियर. आयरन हैज टू बी ट्रीटेड विद स्टीम अंडर सर्टेन कंडीशंस. कुछ कंडीशंस इसमें अप्लाई करनी होंगी. वो क्या कंडीशंस होंगी? द फर्स्ट कंडीशन इज गोइंग टू बी दैट योर आयरन हैज गॉट टू बी रेड हॉट. ये लिख लो, क्योंकि इन कंडीशंस के बगैर आपके जो आयरन और वॉटर है वो रिएक्ट ही नहीं करेगा. सो द आयरन हैज गॉट टू बी रेड हॉट इन नेचर and the water should be in the state of steam. Take these two conditions. If your iron is cold or even if it is simply hot, it is not going to react with steam. It has got to be red hot in nature. As a result, it will produce triferic tetraoxide, that is magnetic oxide of iron. And along with that, it will produce hydrogen. Formula dekh lo, it is Fe3O4. That's it. Okay. So these four metals are going to be treated with boiling water. Magnesium is going to be treated with boiling water, whereas the rest are going to be treated with steam. Okay. And all of them, of course, are producing hydrogen. Now, after water, let us consider how the hydrogen is prepared with the same metals using acids. Now, before I begin with that, I want every one of you to consider this very important part of nitric acid. The nitric acid will never be used to produce the hydrogen gas. इसके ऊपर क्वेश्चन बन रहा है, यहां पे लिख लो व्हाई. व्हाई
why the nitric acid cannot be used for the preparation of hydrogen gas. Sare dilute acids se hum hydrogen gas prepare kar sakte hain with the help of metals. ठीक है, then why not nitric acid? इसका reason है ये. Nitric acid is a very powerful oxidizing agent. Oxidize मतलब it adds oxygen. Oxidizing agent कौन होता है? The one that helps in the addition of oxygen. तो nitric acid क्या करता है? ये being a powerful oxidizing agent oxidizes hydrogen to water. यानी जो ये hydrogen prepare होगा इसके साथ, वो hydrogen जो होगा वो बजाय हमें हाइड्रोजन की स्टेट में मिलने के, वो हमें किस स्टेट में मिलेगा? वाटर की स्टेट में. एज अ रिजल्ट जो हमारा होल पर्पस है मेटल को एसिड के साथ ट्रीट करने का, इन ऑर्डर टू ऑब्टेन हाइड्रोजन, दैट विल बी डिफीटेड एंड हेंस नाइट्रिक एसिड इज नॉट यूज्ड. और यहाँ एक और चीज नोटिस करो बच्चे, दैट we are going to use only the dilute acids. यहाँ पर हम concentrated acids को use नहीं करेंगे. Why? Because जो concentrated acids होते हैं वो एक अलग set of properties को show करते हैं. तो जो ये आपके products आ रहे हैं they will change if you are using instead of a dilute a concentrated acid. ठीक है, अदरवाइज रिएक्शंस इसके सिंपल हैं. अगेन फोर मेटल्स हमें याद रखने हैं, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक एंड आयरन. ऑल आर ट्रीटेड विद एसिड्स HCl एंड H2SO4. एंड ऑब्वियसली अगर हम HCl से ट्रीट करेंगे तो हमें क्लोराइड ऑफ मैग्नीशियम मिलेगा, और अगर हम सेम मैग्नीशियम को सल्फ्यूरिक से ट्रीट करेंगे तो हमें सल्फेट ऑफ मैग्नीशियम सॉल्ट मिलेगा. देखो आई विल जस्ट राइट इट फॉर यू. इन्होंने मैग्नीशियम प्लस HCl दिया, I will write magnesium plus H2SO4. ठीक है, क्या कोई इसमें डिफरेंस आएगा देखते हैं. इट इज गोइंग टू प्रोड्यूस MgSO4 प्लस H2. बस ये डिफरेंस है. ठीक है, क्यों? क्योंकि यहां पर सल्फेट है तो ऑब्वियसली जो सॉल्ट बनेगा वो सल्फेट का बनेगा मैग्नीशियम के साथ. जबकि जब हम क्लोराइड को देख रहे थे, HCl को देख रहे थे, तो यहाँ हम देख पा रहे हैं यहाँ पर क्लोराइड आयन है. ये रहा आपका क्लोराइड आयन. तो जब क्लोराइड आयन है तो मैग्नीशियम के साथ क्लोराइड का ही सॉल्ट फॉर्म होगा, और ऑफ कोर्स साथ में हाइड्रोजन फॉर्म होगी जो यहाँ पर फॉर्म हो रही है. सो ऑल द रिएक्शंस आर प्रिटी इजी, नॉट गोइंग टू क्रिएट एनी ट्रबल फॉर यू गाइस. सो यहाँ पर आपको सिर्फ बस ये नाइट्रिक एसिड का याद रखना है, बाकी एवरीथिंग इज सिंपल. सिंपल फॉर्मेशन ऑफ योर रिएक्शंस है. ठीक है, अब ये पूछी कैसे जाएंगे एग्जाम में? दे विल नॉट आस्क यू राइट द प्रिपरेशन. नो, व्हाट दे विल आस्क यू इज दे विल सिंपली आस्क यू कंप्लीट द फॉलोइंग रिएक्शंस. ठीक, और कंडीशंस दे देंगे. मे बी जैसे फॉर एग्जाम्पल हमने ऊपर देखा था कोल्ड वाटर और बॉइलिंग वाटर और स्टीम का. सो दे विल दे मे सिंपली आस्क यू हाउ कंप्लीट द फॉलोइंग रिएक्शन व्हेन आयरन इज ट्रीटेड विद वाटर. तो उसमें आपको कंडीशंस लिखनी पड़ेंगी, आयरन कैसा हो और वाटर कैसा हो. सिमिलरली यहां पर भी जब आपसे बोला जाएगा कंप्लीट द रिएक्शन और शो द रिएक्शन व्हेन मैग्नीशियम रिएक्ट्स विद HCl, देन यू विल हैव टू राइट Mg प्लस डाइल्यूट HCl गिव्स यू MgCl2 एंड H2. एंड ऑफ कोर्स दिस आई हैव बीन रिमाइंडिंग यू सिंस क्वाइट अ लॉन्ग टाइम, अनबैलेंस्ड रिएक्शन और अनबैलेंस्ड इक्वेशन इज इक्वल टू 0 marks. ये याद रख लेना, जो अनबैलेंस्ड इक्वेशंस होती हैं उसमें एक भी नंबर नहीं मिलता, बेशक वो ठीक हो या ना हो. ठीक, ऑलराइट. अब आते हैं बच्चे इसके नेक्स्ट सेट ऑफ मेटल्स के ऊपर.
इसके बाद आता है हमारा लेड. कैन लेड ऑल्सो प्रोड्यूस हाइड्रोजन? सो लेड कैन नॉट बी यूज इन द प्रिपरेशन ऑफ हाइड्रोजन यूजिंग डाइल्यूट एसिड्स. क्यों? क्योंकि लेड जो है बच्चे ये रिएक्टिविटी सीरीज में नीचे आ जाता है, ठीक है. और इसकी एक बहुत बड़ी और प्रॉब्लम क्या है कि जिस समय लेड रिएक्ट करना शुरू करता है एसिड्स के साथ, उस समय लेड के ऊपर जो मेटल आपने डाला है, देखो इस कुछ ऐसे समझो कि मान लीजिए आपका एक टेस्ट ट्यूब है, ये टेस्ट ट्यूब हो गया आपका, और टेस्ट ट्यूब में आपने डाल दिया लेड को, ठीक. लेड क्या है? लेड इज अ स्मॉल पीस ऑफ मेटल जो हम इसमें यूज करेंगे. इसमें हमने डाला लेड. लेड डालने के बाद इसमें आपने डाला एसिड, ठीक. जब आपने इसमें एसिड डाला, ये एसिड जब आपने डाला तो रिएक्शन हुआ लेड के साथ. जब लेड के साथ रिएक्शन हुआ तो लेड ने क्या फॉर्म कर लिया? लेड ने फॉर्म किया लेड क्लोराइड अगर HCl डाला था, या लेड सल्फेट अगर H2SO4 डाला था. बाकी के सारे मेटल्स में जब हम एसिड डालते हैं तो उनका जो सॉल्ट बनता है, वी ऑब्टेन दिस सॉल्ट एज PPT. ये हमें प्रेसिपिटेट की फॉर्म में मिल जाता है और इस वजह से ये टेस्ट ट्यूब में नीचे की तरफ सेटल कर जाता है. जो भी प्रेसिपिटेट बनेगा वो नीचे सेटल कर जाएगा. लेकिन लेड में प्रेसिपिटेट फॉर्मेशन नहीं होती है. लेड में क्या होता है कि जो भी सॉल्ट बना, लेड क्लोराइड या लेड सल्फेट, वो क्या करता है, जो लेड आपका मेटल है उसके ऊपर उसकी एक कोटिंग बना लेता है. यानी अलग से पीपीटी फॉर्मेशन की जगह लेड क्लोराइड के ऊपर ही ऐसे समझ लो, मान लो ये आपका लेड का पीस है, ठीक है. अब इस लेड के ऊपर आपने रिएक्शन किया, इसको हम बना देते हैं. ये आपका लेड का पीस है. इस पर जिस समय रिएक्शन हुआ तो क्या हुआ, यहां पर जो भी आपका सॉल्ट फॉर्म हुआ, उस सॉल्ट ने आपके इस लेड के ऊपर जा करके कोटिंग फॉर्म कर दी. किस तरीके से, हैव अ लुक. देखो ये मैं आई एम ट्राइंग टू मेक अ येलो कवरिंग ओवर इट. ये देखो, यस, देखा. अब ये जो येलो कवरिंग है, ये तुम समझ लो या तो ये लेड सल्फेट की है या ये लेड क्लोराइड की है, ठीक. अब क्या हुआ, जब ये हुआ तो थोड़ी देर के बाद ऑब्वियसली आप देख रहे हैं कि जो लेड है वो अंदर कवर हो गया. लेड अब अंदर है और उसके ऊपर कोटिंग किस चीज की आ गई, उसके ऊपर कोटिंग आ गई लेड सल्फेट या लेड क्लोराइड की. अब नो किसी भी तरीके से नो अमाउंट ऑफ एसिड विल नाउ बी एबल टू टच दिस लेड. इस लेड को कुछ टच नहीं कर पाएगा, बल्कि क्या होगा, किस चीज को टच करेगा ये एसिड टच करेगा आपके लेड क्लोराइड या लेड सल्फेट को, ठीक है. तो एज अ रिजल्ट द रिएक्शन विल स्टॉप एंड दैट इज व्हाई जनरली लेड इज नॉट यूज्ड फॉर द प्रिपरेशन ऑफ द हाइड्रोजन गैस बाय द मेटल्स. यहां तक क्लियर? चलिए अब आगे बढ़ते हैं. Let us come to the preparation of hydrogen with the help of alkalis. ठीक है? Now, अब alkalis देखो, कौन कौन से alkalis हम यहाँ यूज कर सकते हैं? सोडियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड. कंडीशन देखो कैसा होना चाहिए alkali. अनलाइक एसिड्स योर alkali मस्ट बी कॉन्सेंट्रेटेड. ठीक है, एसिड्स कैसे थे, वो डाइल्यूट थे. एल्केलीज कैसे हैं, वो कॉन्सेंट्रेटेड हैं. एल्केली क्या होता है, एल्केली होता है एक मेटल एंड अ हाइड्रोक्साइड. बस फर्क ये है कि जो मेटल है वो अकेला एच नहीं होना चाहिए. दैट कैन बी अ मेटल, कैन बी एनी मेटालिक एटम विच शुड नॉट बी ऑफ हाइड्रोजन. ठीक है, तो देखो अब इसमें क्या होगा,
इसमें बच्चे आपको सॉल्ट्स बड़े ध्यान से याद करने हैं. देखो जिंक के साथ कैसा सॉल्ट बन रहा है, सोडियम जिंकेट प्लस हाइड्रोजन. लेड के साथ क्या बन रहा है, सोडियम प्लम्बेट. उसी तरह एल्यूमिनियम के साथ क्या बन रहा है, सोडियम एल्यूमिनेट. ठीक है, और जिंक विद पोटेशियम हाइड्रोक्साइड इज फॉर्मिंग पोटेशियम जिंकेट. आपको याद क्या करना है इसमें, आपको याद करने हैं ये वाले रेडिकल्स, जिंकेट. ठीक है, दिस इज वन, अनदर वन इज प्लम्बेट, देन द थर्ड वन इज एल्यूमिनेट. हियर इट इज, इनको आपको याद करना है, इनके फॉर्मूले. दीज आर न्यू फॉर यू, प्लम्बेट, जिंकेट एंड एल्यूमिनेट. और ये किसके साथ बन रहे हैं, व्हेन द मेटल्स आर गेटिंग ट्रीटेड विद एल्कलीज. ठीक है, दैट्स इट. और देखो मेन प्रोडक्ट हमारा हर बार अभी भी कौन सा आ रहा है, हाइड्रोजन, उसमें कोई चेंज नहीं आ रहा. क्लियर. अब देखो यूनिक नेचर ऑफ ऑल दिस, इसको बच्चे याद करना है क्योंकि ये क्लास 10 में भी हमारे यूज में आता है. हमने इन्हीं तीन मेटल्स को, जिंकेट, लेड और एल्यूमिनियम को एल्कलीज के साथ क्यों ट्रीट किया है, ड्यू टू द, अंडरलाइन करिए, ड्यू टू द एम्फोटेरिक नेचर. एम्फोटेरिक क्या होता है, एम्फोटेरिक इज, देखो ये वर्ड बना है एम्फीबियन से. एम्फी क्या होता है, एम्फीबियंस वो होते हैं जो लैंड पे एज वेल एज वाटर में दोनों जगह पर ब्रीद इन ब्रीद आउट कर सकते हैं, रेस्पिरेशन उनका पॉसिबल है. उसी तरह से एम्फोटेरिक हाइड्रोक्साइड्स कौन होते हैं, एम्फोटेरिक हाइड्रोक्साइड्स वो होते हैं एम्फोटेरिक हाइड्रोक्साइड्स, ये कौन से वाले होते हैं, दोज विच कैन बिहेव बोथ एज अ बेस एज वेल एज एन एसिड in a neutralization reaction. ठीक है, amphoteric hydroxides कौन से होते हैं, जो कि neutralization reaction में दोनों तरीके से, base की तरीके से भी और acid की तरीके से भी behave कर सकते हैं, उनको हम amphoteric hydroxides बोलते हैं. और ये एम्फोटेरिक हाइड्रोक्साइड्स कौन बनाता है, ये एम्फोटेरिक हाइड्रोक्साइड्स आर द हाइड्रोक्साइड्स ऑफ ओनली थ्री मेटल्स. वो थ्री मेटल्स कौन से होते हैं, वो थ्री मेटल्स होते हैं लेड, एल्यूमिनियम एंड जिंक. ठीक है, केवल ये तीन मेटल्स ऐसे हैं जो कि एम्फोटेरिक ऑक्साइड या एम्फोटेरिक हाइड्रोक्साइड फॉर्म करते हैं. यही यहाँ पे भी लिखा हुआ है, देखिए, यूनिक नेचर, जिंक, लेड एंड एल्यूमिनियम फॉर्म ऑक्साइड्स एंड हाइड्रोक्साइड्स विच आर एम्फोटेरिक इन नेचर, दैट इज दे रिएक्ट विद बेस एंड एसिड्स टू गिव सॉल्ट एंड वाटर. ये कौन सा रिएक्शन है जो सॉल्ट एंड वाटर देता है आपका, दिस इज योर न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन. इसमें आपको कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यूनिक नेचर ऑफ जिंक, लेड एंड एल्यूमिनियम. ठीक है, नाउ यहाँ पे आप देख सकते हो बच्चे, जो मोस्ट रिएक्टिव मेटल्स हैं वो हैं आपके अप टिल कैल्शियम. ठीक है, तो ये कोल्ड वाटर से ट्रीट करते हैं, उसके बाद मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक. यहां तक ये किससे करता है, मैग्नीशियम करता है बॉइलिंग से, और ये तीनों के तीनों करते हैं स्टीम से. और लेड जो है, लेड की प्रॉब्लम ये है कि लेड बॉइलिंग वाटर या स्टीम से रिएक्ट तो करेगा, लेकिन
ये थोड़ी देर के बाद अपना रिएक्शन स्टॉप कर देता है ड्यू टू द फॉर्मेशन ऑफ इनसॉल्युबल कोटिंग ऑफ सॉल्ट्स. इसके ऊपर इनसॉल्युबल कोटिंग आ जाती है सॉल्ट्स की, इनसॉल्युबल कोटिंग ऑफ द सॉल्ट्स. तो एज अ रिजल्ट इसका रिएक्शन स्टॉप हो जाता है. देन लेट अस प्रोसीड टू द लैबोरेटरी प्रेपरेशन ऑफ हाइड्रोजन. बेटा अगेन इसके ऊपर लिख लो लैबोरेटरी प्रेपरेशन में, ये आपका आएगा डायग्रामेटिक क्वेश्चन. डायग्रामेटिक क्वेश्चन क्या होता है? डायग्रामेटिक क्वेश्चन में दे विल सिंपली इंस्टेड ऑफ राइटिंग जिंक ग्रैन्यूल्स दे विल सिंपली राइट, दे विल सिंपली राइट ए. ठीक है. सिमिलरली here they will not write hydrogen, they will simply write b. ठीक है. इसमें आपको बताना है कि बताइए identify a and identify b, that's it. तो ये होते हैं आपके diagrammatic question. अब ये आपके सामने इसका apparatus setup है. इसको पहले ध्यान से देखो. एक round bottom flask है जिसके ऊपर cork है, जिसके ऊपर टू ओपनिंग्स हैं, जिसमें से एक में से थिसल फनल अंदर आ रहा है, एक में से डिलीवरी ट्यूब बाहर जा रही है. और वॉटर ये क्या है, ट्रफ के अंदर ये वॉटर है. और यहाँ से देखो ये डिलीवरी ट्यूब यहाँ आ रही है, ये एक इन्वर्टेड गैस जार है. इन्वर्टेड मतलब उल्टा रखा हुआ. दिस गैस जार इज इन्वर्टेड. ठीक है. दिस इज एन इन्वर्टेड गैस जार, उल्टा रखा हुआ है यानी अपसाइड डाउन. इसका माउथ नीचे की तरफ है. अब यहाँ पे हमने क्या किया, हमने इसके लिए जो फर्स्ट रिएक्टेंट यूज किया है वो हमने यूज किया है जिंक ग्रैन्यूल्स. ठीक है. जो जिंक ग्रैन्यूल्स है वो यूज किए. जिंक ग्रैन्यूल्स में हमने एड किया डाइल्यूट HCl. इसकी लैब प्रिपरेशन में डाइल्यूट HCl ही हम यूज करते हैं. ठीक है. एज अ रिजल्ट इट प्रोड्यूस्ड जिंक क्लोराइड. जिंक क्लोराइड कहाँ रह गया? जिंक क्लोराइड आप यहां पे दिखा सकते हो चाहो तो, कि जिंक क्लोराइड इज हियर. कहीं पर भी किसी और कलर से इट कैन बी शोन एज जिंक क्लोराइड. कहीं पर भी यहां दिखाया जा सकता है. चलो तो जिंक क्लोराइड इज हियर. देन HCl गैस बीइंग अ गैस, ऑब्वियसली HCl गैस क्या करेगी, लिबरेट करेगी ऊपर की तरफ. और लिबरेट करके इट विल सिंपली मूव आउट ऑफ दिस डिलीवरी ट्यूब. यहां से मूव होकर इट विल बी रिलीज्ड इन दिस जार, राइट. एंड देन इट विल मूव अपवर्ड्स एंड विल बी कलेक्टेड हियर. यहां तक तो कोई मेरे ख्याल से डाउट नहीं है. अब आते हैं बच्चे इसके सेटअप के ऊपर कि ये हम जो पूरा सब कुछ कर रहे हैं इसको हमें एक्चुअली लर्न कैसे करना है. इसको हमें लर्न करना है तीन चार पॉइंट्स में. वो तीन चार पॉइंट्स कौन से हैं? नंबर वन इज द रिएक्शन, मोस्ट इंपॉर्टेंट. देन वी हैव टू लर्न अबाउट द रिएक्टेंट्स, ग्रैन्यूलेटेड जिंक एंड डाइल्यूट HCl और हाइड्रोक्लोरिक एसिड. प्रोसीजर करने की जरूरत नहीं है क्योंकि प्रोसीजर हमसे नहीं पूछा जाता है. ठीक है. देन वी हैव टू कम एट द प्यूरिफिकेशन. प्यूरिफिकेशन हम बाद में करेंगे, पहले हम डिस्कस कर लेंगे इसके सेकंड पॉइंट को, प्रिकॉशन. प्रिकॉशन जो जो हमें लेने, पहला देयर शुड बी ऑफ कोर्स नो लीकेज ऑफ द गैस. देन सेकंड वन, हाइड्रोजन गैसेस कलेक्टेड बाय द डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट ऑफ द एयर एंड देन इट इज कलेक्टेड बाय द डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट ऑफ वाटर. ठीक है. नॉट एयर, डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट ऑफ वाटर. ठीक है. सो बच्चे वी आर गोइंग टू डिस्कस टिल हियर एंड इन द नेक्स्ट क्लास आई विल बी डिस्कसिंग विद यू द प्रिकॉशंस मोर इन मच मोर डिटेल. And also about the purification of the gas.